नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ऑनलाइन फॉर्म अड्डा में। तो दोस्तों, जिन्होंने JVVNL यानी राजस्थान बिजली विभाग में कॉमर्शियल असिस्टेंट, इंफॉर्मेटिक्स असिस्टेंट और स्टेनो की जिसने एग्ज़ाम दी थी और वो एग्ज़ाम में पास हो गए हैं, तो उनकी टाइपिंग है वो डेट डाल दी गई है। RG गुप्ता जो राजस्थान बिजली विभाग के चेयरमैन हैं, उन्होंने ये ट्वीट करके बताया। ये देखिए, आपको यहाँ पे दिख रहा है, 6:25 पे शाम को ट्वीट किया है, 11 सितंबर 2018 को। तो द टाइप टेस्ट फॉर कॉमर्शियल असिस्टेंट इंफॉर्मेशन असिस्टेंट हैव बीन डिसाइड वी कंडक्ट 23 और 24 सितंबर, ये इसकी टाइपिंग है। और आपके स्टेनो की बात करते हैं तो स्टेनो की टाइपिंग है वो 26 सितंबर को होगी और सेंटर है वो जयपुर में लोकेटेड किए गए हैं। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, कॉमर्शियल असिस्टेंट है उसकी 23 को है टाइपिंग और इंफॉर्मेटिक्स असिस्टेंट है उसको 24 को। ठीक है, यानी आपका दोनों भी हो सकता है। कॉमर्शियल असिस्टेंट की भी 23-24 को हो सकती है और इंफॉर्मेशन असिस्टेंट है उसकी भी 24 और 23 तारीख को 23 और 24 तारीख को हो सकती है टाइपिंग। तो ये ट्वीट करके बताया है कि इनकी टाइपिंग है वो डेट डाल दी गई है, आपको यहाँ पे ट्वीट पे दिख रहा है। तो दोस्तों, ये आप जो कॉमर्शियल असिस्टेंट एंड इंफॉर्मेटिक्स असिस्टेंट और स्टेनो की जिन्हें एग्ज़ाम दिया वो तैयारी करके रखें। जो आपकी टाइपिंग टेस्ट है वो जल्दी ली जाएगी, जो 23-24 सितंबर और 26 सितंबर को ली जाएगी। स्टेनो की है वो 26 सितंबर और कॉमर्शियल असिस्टेंट इंफॉर्मेशन असिस्टेंट की 23-24 सितंबर। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो कैसा लगा दोस्तों? अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।